मैं इजहार करूं तो ना भी हो सकती है, लेकिन अगर तुम इंतज़ार करो तो हाँ की जिम्मेदारी मेरी। कैसे मान लूं कि इश्क बस एक बार होता है। हम तो जितनी दफ़ा तुम्हें देखते हैं उतनी बार होता है। पहले तो कुछ नहीं था खोने के लिए हमारे पास, लेकिन जब से तुम मिले हो एक डर सा लगने लगा है।